देखो यहाँ पर लेफ्ट राइट वाला गेम चल रहा होता है। जो भी ये लेफ्ट बोलेगी तो ये उसको थोड़ा सा इस जार के अंदर डाल देती है। फिर उसके बाद फिर से पूछती है राइट की लेफ्ट, तो ये फिर से कहती है राइट, तो फिर से ये कैंडी ही उसको थोड़ा सा मिलता है। तो फिर ये लड़की फिर से इससे पूछती है कि लेफ्ट की राइट, तो फिर से कहती है राइट, तो फिर से इसे थोड़ा सा कैंडी मिलता है और इसके अंदर डाल देते हैं। फिर से पूछती है राइट की लेफ्ट, तो फिर से ये कहती है राइट। और अब की बार तो ये पूरा ही कैंडी इस जार के अंदर डाल देती है। फिर इस पानी को बोतल को डालकर कैंडी को पिघला देती है। फिर कुछ ऐसा होता है जिस देखने के बाद आप भी हैरान हो जाओगे, लेकिन उसे देखने से पहले एक तरफ आपकी माँ डूब रही है और एक तरफ 1 लाख रुपए, तो आप किससे बचाओगे? मेरी तरह माँ को बचाने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और कमेंट बॉक्स में आई लव मॉम जरूर लिख देंगे। देखो ये लड़की एक बड़ा सा पाइप डालकर कहती है तुम्हारा ड्रिंक तैयार है, तो ये जैसे ही पीती है तो ये बिल्कुल भी इसको अच्छा नहीं लगता।